Hi everyone. So as he mentioned, my poem is in Hindi, so I'm not going to give you spoilers what my poem is about. So let's get started. The name of my poem is Tissue ki Draupadi. वो थी पांचाल की कन्या, वो थी पांचाल की कन्या पांडवों की भाई, उसके कारण कौरवों का विध्वंस हुआ, उसका जन्म बना कारण इतिहास के पन्ने बदलने को, उसका जन्म हुआ कारण इतिहास के पन्ने बदलने को, जिसकी आज भी दी जाती है मिसाल, जिसके कारण उसने अपने बहुत सारे अपनों को, कौरवों से है वार आज भी है इस धरती पर, कौरवों से है वार आज भी है इस धरती पर, जो करते हैं अब भी द्रौपदी का वस्त्र है, मानते हैं उसे भोग विलास की पत्नी, पर तू मत भूल इतिहास गवाह है, द्रौपदी ने दुशासन के रक्त से केस संवारे, उसके इच्छा के विरुद्ध उसे दाव पर लगाया, उसके विद्रोह तक को ना किसी ने देखा, क्या अभी ये दुनिया ये होने पर मजबूर करती है और मर्द को सिंहासन पर बिठाती है, अंधोतली स्त्री को मसल देना क्या सही है या उसके सपनों को दबा देना गलत है, चारों ओर से घिरी हुई है तो ना तो तब वह शाही महल में महफूज थी, ना अब घर में, ना तब साड़ी में, ना अब जिन तब तो सहारा बन उसके अपनों ने उसे इंसाफ दिया, अब वही उसका गला घोटने के गुजर रहे, जो वक्त बेक वक्त उसे अपने नजरों से गिरा रहे हैं, कुछ बोलना चाहा तो उसका मुंह दबा दिया, कुछ कहना चाहा तो समाज का धब्बा लगा दिया, बहुत हुआ द्रौपदी, बहुत हुआ द्रौपदी घुट घुट के जीना, तोड़ दे उन जंजीरों को, खोल दे उन बेड़ियों को, जो समाज के नाम पर तूने आज तक बांध रखी, अब तुझे तेरा सहारा बनना पड़ेगा, अपने वजूद को फिर से पाना पड़ेगा, ना तो तेरे पांडव आएंगे ना तो तेरे अपने, वो भूखे प्यासे है वार भूल गए हैं तेरी ताकत, उन्हें अनिवार्य है याद दिलाना तेरी शक्ति को, उन्हें अनिवार्य है याद दिलाना तेरी शक्ति को।